بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم فرسٹ ایئر میتھمیٹکس پیراڈائز کالج کی کلاس میں آپ کو ویلکم کہتے ہیں ہم 6.2 اسٹارٹ کریں گے آج لیکچر نمبر 2 ہے اس چیپٹر کا جس میں ہم 6.2 کو اسٹارٹ کریں گے اور اس سے ریلیٹڈ ٹاپک جو ہے ابھی ہم وہ پڑھتے ہیں تو ٹاپک کا نیم ہے ارتھمیٹک پروگریشن یا ارتھمیٹک سیکوینس بھی اسے بولتے ہیں ڈیفینیشن جو ہے ارتھمیٹک سیکوینس کی وہ کیا ہے ایسا سیکوینس آپ جانتے ہیں سیکوینس اے این جو ہے اس کو اس طرح سے کسی بھی سیکوینس کو ریپرزینٹ کیا جاتا ہے کل ہم نے اس پہ بات کی تھی تو ایک ایسا سیکوینس ارتھمیٹک سیکوینس کہلائے گا ٹھیک ہے جس میں ارتھمیٹک سیکوینس یا ارتھمیٹک پروگریشن ایسا سیکوینس کہلائے گا جس میں ہر دو جو لگاتار کنسیکٹیو ٹرمز ہیں مطلب اے این میں سے اس سے پچھلی پریویس ٹرم اگر ہم جو ہے وہ نکالیں گے تو آنسر میں جو سملر نمبرز آئیں گے تمام جو دو کنسیکٹیو ٹرمز ہیں اس میں سے اگر ہم سبٹریکٹ کرتے ہیں دو کنسیکٹیو ٹرمز کو تو آنسر جو ہے وہ سیم آئے گی ایسے سیکوینس کو کیا بولتے ہیں ارتھمیٹک سیکوینس اور این ہمارے پاس یہاں پہ جو ہے نا وہ گریٹر دین ون ہوگا ون سے بڑا ہوگا کیوں ون سے بڑا ہوگا کیونکہ یہاں پہ پھر اگر ہم این ون پٹ کریں تو ون مائنس ون زیرو تو اے ناٹ فر جو زیرو ٹرم جو ہے نا وہ ہمارے پاس تو ہوتی کوئی نہیں ہے ہم فرسٹ ٹرم سے آپ جانتے ہیں شروع کرتے ہیں اس لیے این میں ہم بڑا ہوتا ہے اور اس کے بارے میں بھی آپ جانتے ہیں کہ این جو اسمال این ہے وہ ریپرزینٹ کرتا ہے تمام نیچرل نمبرس کو تو ایسے سیکوینس کو ہم بولیں گے ارتھمیٹک سیکوینس یہ اس کی ہو گئی ڈیفینیشن اب نیکسٹ ہم بات کرتے ہیں کہ ان دو ٹرمز کے ڈفرینس کو کیا بولیں گے ان کو ہم نا کامن ڈفرینس بولیں گے ویئر اے این مائنس ون از ایکولس ٹو ڈی ٹھیک ہے کامن ڈفرینس ٹھیک ہے اسے ہم نے ڈی کہہ لیا تو یہ ڈی جو ہے نا یہ تمام ٹرمز میں سملر ہوگا اس کی پہلے میں نا آپ کو ایک ایگزامپل دے کے کلیئر کرتا ہوں پھر آگے چلتے ہیں ایگزامپل اس کی سب سے سمپل جو ہے نا وہ یہ ہو سکتی ہے نیچرل نمبرز کا جو سیکوینس ہوتا ہے دیکھیں ان دو ٹرمز کے درمیان 2 میں سے 1 کو سبٹریکٹ کریں کیا آئے گا 1 پھر 3 میں سے 2 کو سبٹریکٹ کریں 1 آئے گا 4 میں سے 3 کو سبٹریکٹ کریں 1 آئے گا 5 6 میں سے 5 کو سبٹریکٹ کریں 5 میں سے 4 کو سبٹریکٹ کریں ہر ٹرم میں 1 آئے گا تو یہاں پہ کامن ڈفرنس اصل میں ڈی ہے تو یہ ایک ایگزامپل ہے کس کی ارتھمیٹک سیکوینس کی نیکسٹ ہم دیکھتے ہیں ہم چاہ رہے ہیں کہ جو ہے نا وہ کوئی بھی سیکوینس ہو کچھ بھی ڈی ہو وہاں پہ ہم اس کی nth ٹرم جنرلی ہم nth ٹرم جو ہے وہ کیا لکھیں گے ڈی کی فارم میں یا فرسٹ ٹرم کی فارم میں کیسے ہم nth ٹرم فائنڈ کریں گے ابھی ہم یہ جو ہے نا وہ جاننے کی کوشش کرتے ہیں اور یہ کیسے فائنڈ آؤٹ ہوگا یہ ہمارے پاس اسی ریزلٹ سے ہم فائنڈ آؤٹ کریں گے ہم نے کہا
एन माइनस वन इक्वल्स टू डी, ठीक है, इक्वल होता है डी के। आप जानते हैं एंथ टर्म फिर क्या रहेगी, ए एन माइनस वन प्लस डी, जो प्रीवियस टर्म है ना उसमें वन डी को ऐड करेंगे, जैसे थ्री में वन जो डी ऐड किया तो फोर आ गया, फोर में डी मजीद वन ऐड करेंगे तो फाइव आ जाएगा, एंड सो ऑन। इस तरह से ये टर्म जो है ना वो बढ़ती जाएगी। अब ये जो nth टर्म है हमारे पास, ये इस सूरत में आ चुकी है, हम चाह रहे हैं कि an माइनस वन जो है ना उसको हम यहाँ से खत्म कर दें और जो है ना वो कुछ डिफरेंट टर्म्स आए, तो उसके लिए हम जो है ना वो पुट करते हैं n की वैल्यूज। n हम आप जानते हैं वन पुट कर नहीं सकते, तो टू करेंगे, तो n टू करेंगे तो a टू आ जाएगा, और इधर टू माइनस वन ए वन रहेगा, ए वन प्लस डी सेकेंड टर्म जो है ना वो हमारी ए वन प्लस डी आ जाएगी। थर्ड टर्म आएगी ए टू माइनस वन, थ्री माइनस वन टू आएगा, टू प्लस डी, तो ए थ्री असल में टू प्लस डी, ए टू की वैल्यू इधर पुट करें, ये वाली ए टू की ये वाली वैल्यू है ना, हम यहाँ पे ये पुट करते हैं। तो ए वन प्लस डी, ये ए टू की वैल्यू हमने पुट कर दी प्लस डी। अब डी और डी को ऐड कर लेंगे तो ए थ्री की वैल्यू आ जाएगी हमारे पास अल्टीमेट, ए वन प्लस टू डी, इसको मैंने हाईलाइट कर दिया, ठीक है। अब नेक्स्ट चलते हैं और ए फोर की वैल्यू फाइंड करते हैं, उसके लिए यहाँ पे एन इक्वल टू थ्री पुट किया, अब n इक्वल टू फोर पुट करते हैं तो ए फोर इधर आ जाएगा। अब किस में पुट कर रहे हैं, ये n इक्वल टू फोर हम पुट कर रहे हैं इसमें, इसको वन कह लें, n इक्वल टू फोर पुट करेंगे तो ए फोर माइनस वन जो कि क्या आ जाएगा थ्री, यहां पे थ्री आ जाएगा प्लस डी। अब ए थ्री की ये वाली वैल्यू इधर पुट करते हैं तो ए फोर हमारे मेरे पास आ जाएगा ए वन प्लस टू डी, ये ए थ्री की वैल्यू प्लस डी, इस तरह से ए फोर की अल्टीमेटली वैल्यू आ जाएगी ए वन प्लस टू डी एंड प्लस डी थ्री डी। अब इसको मैं हाईलाइट कर देता हूँ, काफी वाली वैल्यूज मेरे पास आ चुकी हैं। अब इनको यूज करते हुए हम फार्मूला बनाने की कोशिश करते हैं ए एन का, सिंपल ए वन और डी की फॉर्म में, ठीक है। तो जरा आपने यहाँ पे गौर करनी है, मैं पेन चेंज कर रहा हूँ, देखें ये ए टू, इसमें रिलेशन देखना आपने, टू यहाँ पे है और यहाँ पे जो है ना वो वन कॉफिशेंट है डी का, जब थ्री आया ना इधर, जब यहाँ पे थ्री आया तो कॉफिशेंट क्या आ गया, टू आ गया, जब फोर आ गया यहाँ पे तो कॉफिशेंट क्या बना, थ्री। तो फिर इस रिलेशन को अगर हम जनरल करें यहाँ पे तो इसे हम कह सकते हैं ए टू इज इक्वल टू ए वन प्लस टू माइनस वन डी, ए थ्री को कह सकते हैं ए वन प्लस थ्री माइनस वन डी, ए फोर को कह सकते हैं ए वन प्लस फोर माइनस वन डी, क्लियर है। तो इसी तरह से अगर हम यही वाली वैल्यू आगे बढ़ाएं, आगे बढ़ाते हुए मैं कह दूं कि मेरे पास अगर ए एन आएगा तो आप जरा बताइए कि ए एन किसके इक्वल होगा जनाब, ए वन ए वन ए वन सिमिलर आ रहा है, ए वन आएगा प्लस एन था इधर, इधर अगर एन है तो इधर भी एन आएगा, लेकिन एन में से एक माइनस हुआ था, ऊपर भी डी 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 ये सिमिलर आ रहा है, इधर भी डी आ जाएगा, तो मेरे पास ये ए एन इसके इक्वल आ जाएगा, ए एन इज इक्वल टू, जब भी मैंने एंथ टर्म फाइंड कर लिया ना कोई भी सीक्वेंस, फॉर एग्जाम्पल जो है ना वो पांच का या बीस का टेबल देख लें, बीस पहली वाली वैल्यू बीस, दूसरी वाली चालीस, बीस जमा होता जा रहा है, बीस कॉमन डिफरेंस है, तीसरी वाली वैल्यू साठ, चौथी वाली वैल्यू
80, मैं चाह रहा हूं कि 20वीं वैल्यू फाइंड करूं, 820 फाइंड करना चाह रहा हूं मैं। ठीक है, 820 फाइंड करते हैं। देखें सबसे पहले A1 किसके इक्वल है, 20 के इक्वल, और D किसके इक्वल है, D भी 20 के इक्वल। अब नेक्स्ट आप बताएं कि जो नेक्स्ट टर्म है हमारे पास nth, n क्या है, n 20 है ना, या 22 लिख ले, यहां पे 22 लिख लेते हैं। क्योंकि ये सारे 20 20 हो रहे हैं, तो इसलिए मैं इधर 22 लिख लेता हूँ। इसलिए थोड़ी छोटी टर्म कर लेते हैं, हम 10 लिख लेते हैं। ये 10 10 फाइंड करना है, और n फिर मेरे पास आएगा 10। अब यही वाला फार्मूला लगा के आपके सामने मैं दिखाता हूँ आपको कि ये हम 10th टर्म जो है ना वो विदाउट जो है ना वो सारी टर्म लिखे बगैर हम ये 10th टर्म फाइंड आउट कर लेंगे। तो ये वाले फार्मूले में n की जगह पे 10 पुट कर दें, A1 फर्स्ट टर्म 20 है, n मेरे पास 10 है, 10 माइनस 1, d क्या है 20 है, तो 20 प्लस 10 माइनस 1 9 इंटू 20, 9 दो बार 18, और ये 18 आ गया, 18 को जो है ना वो 180 बन जाएगा टोटल, और 20, तो इस तरह से 200। तो ये आपने देखा A10 10th टर्म मेरे पास क्या आ गई, 200 आ गई। तो इस तरह से हम किसी भी सीक्वेंस में जो अर्थमेटिक सीक्वेंस होगा या अर्थमेटिक प्रोग्रेशन होगा, इसमें जो टर्म्स है ना वो ऐड करने से बढ़ती जा रही होंगी, वो हम कैसे फाइंड आउट कर सकते हैं, वो हम फाइंड आउट कर सकते हैं इस फार्मूले के अकॉर्डिंग, जब हमारे पास एन मौजूद होगा, ए वन मौजूद होगा और डी मौजूद होगा। तो इसको हम जनरल टर्म ऑफ अरिथमेटिक सीक्वेंस भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं, जनरल टर्म ऑफ अरिथमेटिक सीक्वेंस। या अरिथमेटिक प्रोग्रेशन, जी। तो अब हम चलते हैं एक्सरसाइज की जानिब, और एक्सरसाइज में जो एग्जांपल नंबर 3 है एक्सरसाइज से पहले, और एग्जांपल नंबर 4 है, ये भी आपने करनी है, और ये इसी से रिलेटेड हम क्वेश्चंस करते हैं एक्सरसाइज के। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 2 पे चलते हैं, एक्सरसाइज 2.6.2 एंड क्वेश्चन नंबर 2। ये एग्जांपल नंबर 4 से रेलेवेंट है, स्टेटमेंट मैं लिख रहा हूं, स्टेटमेंट है इफ an-3 इज इक्वल्स टू 2n-5। an-3 मेरे पास है 2n-5, कहता है फाइंड द nth टर्म। देखें ये n-3rd टर्म गिवन है जो कि ये है, और मुझे कहा जा रहा है कि जी nth टर्म फाइंड आउट करो, तो ये पॉसिबल है। कैसे पॉसिबल है, an फाइंड करना ना इधर से, तो an फाइंड आउट कर लेते हैं। देखें कोई भी आपको इस तरह की स्टेटमेंट दी गई हो, n प्लस 4 भी दिया गया हो, तो आप nth टर्म फाइंड आउट कर सकते हैं। मैं दोबारा इसको लिख रहा हूं, an-3 विच इज इक्वल टू 2n-5। करेंगे क्या, हम n-3 को रिप्लेस कर देंगे n से। उसके लिए हमें पुट करना होगा, पुट n इक्वल टू एन प्लस 3। या हम लिखेंगे रिप्लेस n बाय n प्लस 3, तो जहां जहां n है वहां वहां n प्लस 3 पुट कर देंगे।
ये हो जाएगा 2n+6-5 और ये हो जाएगा an+3-3। यहाँ पे 3 कैंसिल आउट हो जाएगा, an = 2n+1। जी n टर्म हमारे पास क्या आ गई, 2n+1 which is required nth term of the given sequence। ठीक है, इस तरह से हमने nth term find out कर ली। क्वेश्चन नंबर 2 हो गया। अब नेक्स्ट क्वेश्चन जो है ना वो इस आपकी जो एक्सरसाइज में स्मार्ट सिलेबस के अकॉर्डिंग वो है क्वेश्चन नंबर 4। तो इसकी स्टेटमेंट पहले लिखते हैं और फिर क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन नंबर 4 स्टेटमेंट है, फाइंड द 13th टर्म ऑफ द सीक्वेंस। थर्टींथ टर्म फाइंड करो सीक्वेंस की, और गिवन जो सीक्वेंस है वो हमारे पास कुछ इस तरह से है, जिसकी फर्स्ट टर्म x है, सेकंड टर्म 1 है, थर्ड टर्म जो है वो 2-x है, एंड जो फोर्थ टर्म है वो 3-2x है, एंड सो ऑन। ये है हमारे पास सीक्वेंस। तो देखिए सीक्वेंस जो है वो सिंपल नहीं है, सीक्वेंस जरा वेरिएबल की फॉर्म में है थोड़ा सा। लेकिन मैंने जो ना हमने स्टार्ट पे कहा था कि तो हम बात कर रहे थे कि किसी भी दो कंसेक्यूटिव टर्म्स का डिफरेंस तो बात कर रहे थे 13th टर्म जो है ना हमने फाइंड आउट करनी है। तो हमने देखा था प्रीवियस लेक्चर में कि दो, मतलब इसी लेक्चर में भी हमने बात की थी कि दो कंसेक्यूटिव टर्म का डिफरेंस जो है ना वो उसे हम कॉमन डिफरेंस डी बोलते हैं, और वो सिमिलर होता है किसमें, अरिथमेटिक सीक्वेंस में। तो आप जरा चेक करके देखते हैं क्या ऐसा है। देखें अगर मैं 1 दूसरी टर्म में से फर्स्ट टर्म को निकालूं तो 1-x आता है, तो 2-x में से अगर मैं माइनस करूं 1 को तो क्या 1-x ही आता है? जी बिल्कुल ऐसा ही है। फिर मैं सब्ट्रैक्ट करता हूं फोर्थ टर्म में से किसको, थर्ड टर्म को, 3-2x-2-x। तो 3-2 1, 1-2+x-x। तो देखिए ये सभी का डी जो है वो सिमिलर है, इसका मतलब है वाकई ये हमारे पास क्या है, अरिथमेटिक सीक्वेंस है। तो यहाँ पे लिखेंगे फॉर डी a2-a1, वो हमारे पास किसके इक्वल आएगा, डी के। तो a2 क्या है, 1-x=d। इस तरह से हमने कॉमन डिफरेंस निकाल लिया d जो कि 1-x के इक्वल है, या फिर इसको हम जो है ना वो d पहले लिख लेते हैं, d = a2-a1 1-x। अब हमने क्या फाइंड करना है, 13th टर्म फाइंड करनी है। तो 13th टर्म के लिए आप जानते हैं n मेरे पास डेफिनेटली 13 होगा, d मेरे पास यहां पे मौजूद है। फर्स्ट टर्म देखिए क्या है, फर्स्ट टर्म है x, ये है दी फर्स्ट टर्म गिवन, फर्स्ट टर्म x आ गई, तो यही वाली वैल्यूज फाइंड करनी है 9 यूजिंग जनरल टर्म। आप अरिथमेटिक प्रोग्रेशन या अरिथमेटिक सीक्वेंस वो क्या है, an = a1+n-1d। n की जगह पे 13 पुट कर देंगे, a1 की जगह पे x प्लस n की जगह पे 13-1 और d की जगह पे 1-x।
तो इसको इस तरफ लिख लेते हैं, A13 हमने फाइंड आउट कर लिया है, एक्स प्लस 12 इंटू 1 माइनस एक्स, तो 12 आ जाएगा, 1 से मल्टीप्लाई होकर -12 एक्स हो जाएगा, और इधर एक्स प्लस 12, तो इस तरह से आप लिखेंगे 12 माइनस 11 एक्स इज द रिक्वायर्ड 13th टर्म। ठीक है, तो हमने 13th टर्म जो है ना वो फाइंड आउट कर ली है, जो कि 12 माइनस 11 एक्स आई है, विच इज द रिक्वायर्ड आंसर। ठीक है, यही हमने प्रूव करना था, उम्मीद है आपने इसको पिक कर लिया होगा। अब हम जो है वो इस लेक्चर को यहीं पे खत्म करते हैं, टाइम जो है वो हमारे 5-7 मिनट रह गए, आज मीटिंग जो है उसके डिस्कनेक्ट होने की वजह से एक दो दफा, अदरवाइज हम एक और क्वेश्चन यहाँ पे कर लेते, लेकिन कोई मसला नहीं, हम उम्मीद है नेक्स्ट लेक्चर में इस क्लास को, इस एक्सरसाइज को खत्म करने की कोशिश करेंगे। आज के लिए इतना ही।